हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक बम के। दोस्तों यह वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप भी यूज करते हैं Vivo V60e का फ़ोन और आपके फ़ोन में दोस्तों साउंड प्रॉब्लम है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हो। कैसे करना है इस वीडियो में आपको बताएंगे। सबसे पहला काम, फ़ोन के सेटिंग्स में आइए। सेटिंग में आने के बाद सबसे ऊपर सर्च बार मिलेगा, जहाँ पर क्लिक करके आप कुछ भी गाइस सर्च कर सकते हो। तो हमें ऊपर सर्च बार पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर सर्च सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको लिखना मोनो, MONO, मोनो लिख के सर्च करेंगे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा मोनो ऑडियो नाम से। आप मोनो ऑडियो के ऑप्शन पे क्लिक करिएगा। मोनो ऑडियो का ऑप्शन आपके फ़ोन में बंद होगा तो आप इसको ऑन कर दीजिए। और कोई आप म्यूजिक चला के अपने फ़ोन में सॉन्ग वगैरह चेक कर लीजिए। ऑडियो बैलेंस राइट साइड करने पे, लेफ्ट साइड करने पे या सेंटर में करने पे, कहाँ पे करने पे इसको आपके फ़ोन में बढ़िया साउंड मिल रहा है वहीं करके इसको छोड़ दीजिएगा। ओके, इसके बाद एक बार बैक आ जाइए यहाँ पे सेटिंग में और यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आइए, एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन नाम से, आप इस पर क्लिक करिए। इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद गाइस आपके फ़ोन में एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ऑडियो बूस्टर का। ऑडियो बूस्टर का ऑप्शन जब आपके फ़ोन में बंद रहता है तो आपके फ़ोन में सिर्फ 100% वॉल्यूम होता है, लेकिन ऑडियो बूस्टर को ऑन कर देंगे आपके फ़ोन में डबल वॉल्यूम हो जाता है 200% तक। तो ये आपकी प्रॉब्लम इस तरीके से दोस्तों सॉल्व हो जाएगी।